चूरू का नेचर पार्क चूरू की समृद्धि की मिसाल बन चुका है। राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा पार्क 54 एकड़ में फैला है। चूरू नेचर पार्क में योगा गार्डन, चिल्ड्रन गार्डन, महिला गार्डन, एक्यूप्रेशर पाथ, इंटरप्रिटेशन सेंटर और 2800 दर्शकों की क्षमता वाला मुक्ताकाश मंच यानी ओपन एयर थिएटर, जिसमें कला प्रतिभाओं को प्रोत्साहन मिल रहा है। ये जो चूरू में नेचर पार्क बना है, इसके लिए हमें इसका सुबह शाम दोनों समय घूमने का जो फायदा मिला है और हमारे स्वास्थ्य के लिए जो योग स्थल बनाया है, यहाँ हम योग भी करते हैं सुबह शाम। इस वार्ड वासियों के लिए या पूरे चूरू शहर के लिए ये नेचर पार्क बहुत एक अच्छी उपलब्धि मंत्री महोदय की तरफ से मिली है हमें। हम सुबह शाम यहाँ नेचर पार्क में घूम के लेते हैं और बच्चा भी आते हैं, हमारे हस्बैंड भी आते हैं, हमारे फ्रेंड भी आते हैं। हमारी कॉलोनी में ऐसा पार्क कहीं भी नहीं है और हम इसका पूरा फायदा उठा रहे हैं। राजेंद्र राठौड़ ने नेचर पार्क के रूप में चूरू की समृद्धि में एक और रत्न जड़ दिया है। 4 किलोमीटर के आसपास यहाँ वॉकिंग ट्रेल बनाई गई है, जिसपे लोगों को घूमने के लिए, और इसमें लगभग 12,000 नए पौधे रोपित किए गए हैं। जो जमीन पहले बंजर और गंदगी से भरी हुई थी, राजेंद्र राठौड़ के पुरुषार्थ और प्रयासों से नेचर पार्क के सपने ने मूर्त रूप ले लिया है। चूरू का नेचर पार्क नेचर के बिल्कुल नजदीक है। एक सपना देखा था हमने, जो जगह गंदगी में थी, जहाँ कोई आवागमन नहीं होता था, उसको चूरू के फेफड़ों की तरह तैयार करने के लिए आज वो सपना हमारा मूर्त रूप ले रहा है, आकार ले रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का यहाँ आवागमन हो, ये हमारा प्रयास रहता है। और मैं समझता हूँ कि आज के युग में जब पर्यावरण बिगड़ता हुआ एक समस्या के सामने, दुनिया के सामने है, इस प्रकार के पार्क का बनना चूरू के लिए सौगात है। आज देश भर में चूरू नेचर पार्क की चर्चा हो रही है। नेचर पार्क में हर चेहरा खिला है। राजेंद्र राठौड़ ने सपनों को हकीकत से मिलाया है। चूरू के हर व्यक्ति में विश्वास जगाया है।